एक घने जंगल में एक चालाक बंदर और एक ताकतवर हाथी रहते थे। बंदर रोज पेड़ों पर कूदकर फल तोड़ता और हाथी मजबूती से जंगल साफ करता। एक दिन पेड़ पर आग लग गई। बंदर नीचे कूद नहीं पा रहा था। हाथी ने अपनी सूंड उठाई और बंदर को सुरक्षित उतार लिया। तब बंदर ने कहा, ताकत और चालाकी तभी काम आती है जब हम साथ हों। दोनों अच्छे दोस्त बन गए।